अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो आज मेरे पास है HP की एलीट बुक 850 G5 मॉडल है इसका। इसकी सर्विस वगैरह कैसे करेंगे, इसकी रैम हार्ड कैसे अपग्रेड करेंगे और इसकी प्रोसेसर की पेस्ट कैसे चेंज करेंगे, ये तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले तो आपने इसकी बैक साइड पे जो पेजेस लगे हुए हैं वो खोलने हैं सारे 8 पेज ये, और 2 ये इसके अंदर हैं, 10 पेज हैं टोटल। ये आपने खोलने हैं। ये खोलने के बाद फिर आपने ओपनर ले लेना है। तो इसकी बैक साइड से हल्का सा इसे ऊपर की तरफ उठाना है। बहुत ईजीली है। अब उसके बाद जो है वो ये है, इसमें SSD की स्लॉट है, NVMe भी लग जाता है इसमें। SSD की स्लॉट है ये, और ये रैम की 2 स्लॉट है इसमें। ये एक 16 GB वाली लगी है, एक और आप 16 वाली लगा सकते हो। और इसमें ग्राफिक कार्ड नहीं है। अगर ग्राफिक कार्ड लगा होता तो इधर भी एक चिप होती है और ऊपर इस तरह का हीट सिंक बना होता। ठीक है, सबसे पहले जो भी आपने काम करना है, बैटरी का जैक जो है वो डिस्कनेक्ट करना है। ये रहा बैटरी का जैक। तो उसके बाद जो है वो आपने उस पर वर्किंग वगैरह करनी है। इसकी प्रोसेसर की पेस्ट चेंज करनी है, या रैम आपने नई लगानी है, अपग्रेड करनी है, या SSD आपने अपग्रेड करनी है। इसका तरीका कार ये है, सबसे पहले आपने बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। बैटरी को मैंने डिस्कनेक्ट कर लिया। अब देखने में बज़ाहिर मदरबोर्ड तो साफ़ लग रहा है। मैं इसकी प्रोसेसर की पेस्ट देखूँगा। अगर वो तब्दील करने वाली हुई तो वो तब्दील करेंगे। तो जो हीट अप हो रहा है अब लैपटॉप, वो ज़रा हीट अप कम होगा फिर। जो पुरानी वाली पेस्ट होगी इसकी आपने अच्छी तरह साफ़ कर लेनी है। फिर आपने नई पेस्ट अच्छी क्वालिटी की लेके लगा लेनी है ऊपर। फिर आपने ब्रश ले लेना है, तो उसके साथ इसके सारे सफाई कर लेनी है। इसकी ये जो है डस्ट वगैरह सारी उतर जाए, ताकि ये सारी आपने साफ़ कर लेनी है।
फिर आपने इसका जो है वो लास्ट पेज बैटरी का जैक वापस लगाना है। अच्छी तरह इसके लॉक वगैरह बंद करने के बाद आपने डिस्प्ले ले लेना लैपटॉप का। डिस्प्ले हमारा आ चुका है। अब आप इसे अच्छी तरह बंद करके तो अच्छी तरह इसकी सफाई कर लेंगे बाहर वाली साइड से भी।